हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप कि आप सभी लोग हेल्दी एंड सेफ होंगे। सो गाइस, यहाँ पर मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, इनको हम रीड करेंगे और आइडेंटिफाई करेंगे कि इन सभी वर्ड्स में क्या कॉमन है। यान, क्राई, हैप्पी, जिम। तो आपने नोटिस किया होगा कि इन सभी वर्ड्स में एक लेटर है जो कि कॉमन है, दैट इज वाई। यान में भी वाई है, देन हेयर ऑल्सो, इन दिस वर्ड ऑल्सो, एंड जिम में भी वाई है। बट वाई का जो साउंड है इन सभी वर्ड्स में डिफरेंट आ रहा है, और वाई का जो पोजीशन है वो भी डिफरेंट है सभी वर्ड्स में। तो गाइज, इसके पोजीशन के हिसाब से इनका जो साउंड है वो डिफरेंट हो जाता है। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट दिस लेटर वाई, वाई के डिफरेंट साउंड्स के बारे में, बच्चों को किस तरीके से हमें इंट्रोड्यूस करना है। तो वाई का जो साउंड है फर्स्ट वर्ड में, यहां पर वाई का साउंड है य। नेक्स्ट वर्ड में अगर हम बात करें क्राई में, तो यहां पर वाई का साउंड है आई। हैप्पी में वाई का साउंड है ई। एंड लास्ट वर्ड में वाई का साउंड है ई, आई का शॉर्ट साउंड। तो गाइज, वाई के जो डिफरेंट डिफरेंट साउंड्स हैं उसमें आपने देखा होगा कि वाई को हम समटाइम्स एज अ कॉन्सोनेंट कंसीडर करते हैं, एंड समटाइम्स वाई को हम कंसीडर करते हैं एज अ वोवल, बिकॉज वाई एक ऐसा स्पेशल लेटर है जो कि अदर वोवल्स के साउंड्स को स्टील करता है। इन ऑल दीज वर्ड्स वाई ने इन वोवल्स के साउंड्स को स्टील किया हुआ है। जैसे क्राई में आई का साउंड वाई ने स्टील किया है। हैप्पी में आप देखेंगे ई का साउंड आ रहा है, तो लेटर ई, जो लॉन्ग ई साउंड होता है, उसका साउंड वाई ने यहाँ पर स्टील किया हुआ है। सो गाइस, देयर आर कपल ऑफ रूल्स टू डिसाइड कि वाई का कौन सा साउंड यूज होगा। फर्स्ट वर्ड में आप देखेंगे य साउंड यूज हुआ है, मीन्स वाई को हमने एज अ कॉन्सोनेंट ट्रीट किया हुआ है। तो यहाँ पर सिंपल सा रूल है, जब कोई वर्ड में वाई बिगिनिंग में आ रहा हो तो उसको हम एज अ कॉन्सोनेंट ट्रीट करते हैं और उसका साउंड होता है य। सो जब वाई बिगिनिंग में आ रहा हो किसी भी वर्ड के, तो उसको हम य साउंड रीड करेंगे, य साउंड। वाई जब बिगिनिंग में आ रहा हो तो य साउंड होगा। तो कुछ और वर्ड्स हम लेंगे जिसमें वाई बिगिनिंग में आ रहा हो और उसका साउंड य हो, लाइक येलो। यहां पर वाई का साउंड है य। याक, इसमें भी य साउंड है। देन यू, यू, यस, यो यो। सो गाइज, इन सभी वर्ड्स में आपने देखा कि वाई बिगनिंग में आ रहा है और वाई का साउंड है य। अब हम देखेंगे वाई के साउंड को आई कब कंसीडर करें। आई, वाई के साउंड को आई कब कंसीडर करें, ये हम चेकआउट करेंगे। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर वर्ड बताया क्राई, क्राई। इसके लिए गाइस एक सिंपल सा रूल ये है कि जब किसी वर्ड में एंड में वाई आ रहा हो बट वो वर्ड शॉर्ट हो, मीन्स कि उसमें कोई अदर वोवल यूज ना हुआ हो, एक शॉर्ट वर्ड जिसके एंड में वाई आएगा, उसके साउंड को हम आई रिप्रेजेंट करेंगे। मीन्स कि वाई का साउंड यहाँ पर आई रिप्रेजेंट होगा। जैसे कि फ्लाई, फ्लाई। इस वर्ड में आप देखेंगे ये एक शॉर्ट वर्ड है जिसमें कोई भी अदर वोवल यूज नहीं हुआ है। वाई को ही हम एज अ वोवल कंसीडर करेंगे, जहां पर वाई का साउंड हो जाएगा आई, फ्ल आई, फ्लाई। डी आर वाई, ड्राई। इस वर्ड में भी आप देखेंगे वाई एंड में आ रहा है और कोई भी अदर वोवल यूज नहीं हुआ है इसमें, और ये एक शॉर्ट वर्ड है, इसमें भी वाई का साउंड हो जाएगा आई, ड्राई। माई, बाय,
शाय। तो गाइज इन सभी वर्ड्स में वाई का साउंड आ रहा है आई। नेक्स्ट होता है ई। वाई के साउंड को हम कभी कभी ई भी रीड करते हैं, लॉन्ग ई, जैसे कि हमने हैप्पी में रीड किया हैप्पी। हैप्पी में वाई का साउंड है ई। रूल फॉर दिस ई साउंड इज वाई से पहले इसमें कोई ना कोई अदर वोवल यूज होगा, जैसे कि हैप्पी में एच ए, तो यहाँ पर ए साउंड यूज हुआ है कि ए वोवल यूज हुआ है यहाँ पे, तो इस वर्ड में वाई का साउंड हो जाएगा ई। ऐसे ही हम कुछ और वर्ड्स लेंगे जिसमें वाई का साउंड होगा ई, लाइक पोनी। यहाँ पर वाई का साउंड है ई, और वाई से पहले आप देखेंगे इसमें एक और वोवल यूज हुआ है। तो इसके लिए सिंपल सा रूल यही है कि वाई एंड में होगा, बट वाई से पहले कोई ना कोई वोवल यूज हुआ होगा। देन पपी, पपी, इसमें भी वाई का साउंड है ई। देन बॉडी, यहाँ पर वाई का साउंड है ई। हनी, हनी। बेबी। तो इसी तरीके से आप और भी वर्ड्स बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। देन वाई एज अ ई साउंड, वाई को हम ई साउंड कंसीडर करेंगे। अदर साउंड्स के लिए आपने देखा होगा कि वाई या तो बिगनिंग में आ रहा है या तो एंड में आ रहा है, जैसे कि जब हम इसको ई साउंड कंसीडर कर रहे हैं तो वाई एंड में आया हुआ है सभी वर्ड्स। देन जब हम इसको आई साउंड कंसीडर कर रहे हैं तो भी ये एंड में आया हुआ है। जब हम इसको य साउंड कंसीडर कर रहे हैं तो ये बिगनिंग में आया हुआ है। बट फॉर दिस साउंड वाई बीच में आएगा, मिडिल में आएगा, लाइक जी वाई एम, जिम। इसमें आपने देखा कि वाई मिडिल में आया हुआ है, जिम। अदर वर्ड इज मिथ, क्रिप्ट। इन सभी वर्ड्स में वाई मिडिल में आया हुआ है और वाई का जो साउंड है वो ई आ रहा है। सिस्टम। तो इन सभी वर्ड्स में वाई का साउंड है ई। तो गाइज ये कुछ कॉमन से रूल्स हैं जिसके बेसिस पर आप बच्चों को ये वाई साउंड्स इंट्रोड्यूस करा सकते हैं, बट एक्सेप्शंस विल बी देयर। कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसमें वाई मिडिल में आ रहा होता है बट उसका य साउंड हो रहा होता है, तो दीज विल बी एक्सेप्शनल केसेस एंड इनको बच्चों को पर्टिकुलरली लर्न करना पड़ता है। सो देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल फॉर ऑल दी वर्ड्स। सो गाइज आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। इफ यू लाइक दिस वीडियो हिट द लाइक बटन एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल फॉर किड्स लर्निंग कंटेंट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।